कुछ चीज़ें रिपीट होंगी जो पहले हम बार बार कर चुके हैं, बोल चुके हैं। इन्होंने एक क्वेश्चन किया, एनेक्डोटल इंट्रोडक्शन। यूजली वेन एवर वी राइट इंट्रोडक्शन, आवर पर्पज इज टू अट्रैक्ट एग्जामिनर एंड टू अट्रैक्ट एग्जामिनर समटाइम्स वी टेक एनी काइंड ऑफ एनेक्डोट एज आवर बिगनिंग। उससे हम स्टार्ट करते हैं, एक एब्रप्ट ओपनिंग इसको कहते हैं, एंड अल्टीमेटली वी कैच द आईज ऑफ एग्जामिनर टुवर्ड्स आवरसेल्फ्स। वेदर इट शुड बी और इट शुड नॉट बी द पार्ट ऑफ आवर स्कीम ऑफ एसे राइटिंग, ये आपने खुद आइडेंटिफाई करना है। बट मैं आपको ये बता दूँ, इट इज़ अट्रैक्टिव, समटाइम इट यील्ड्स वेरी गुड मार्क्स, बट मोस्ट ऑफ द टाइम इट बिकम्स रिस्की। सो सेफ एंड द मोस्ट सिक्योर बिगनिंग इज एकेडेमिक बिगनिंग, वही जनरल टू स्पेसिफिक या स्पेसिफिक टू जनरल। एकेडेमिक वे में आप स्टार्ट लें, डिवेलप आर्ग्यूमेंट एंड देन प्रोसीड्स। लास्ट टाइम भी मैंने आपको तीन तरह के इंट्रोज जो है ना वो मैंने आपको बताए थे। उसमें एक जो है वो स्टार्ट होता है कि दैट बैक इन 1794 देयर वाज अ फ्रेंच फिलासफर विद द मैग्निफिसेंट नेम ऑफ निकोलस। ही वाज हाइडिंग अवे फ्रॉम रेवोल्यूशनरीज ऑन द आउटस्कर्ट्स ऑफ पेरिस, away from all friends, that whenever any friend might know about his presence on a particular place, he might be caught and ultimately killed. So this French aristocrat philosopher who was hiding away was ultimately caught by the revolutionaries, and before he was killed he took poison and ultimately gave his life. But before dying, in those 6 months in which he was hiding in that one room, he wrote one book, and this is considered as the best book of the world and the best writing that has ever been produced by the pen of any man. And in this book, he starts with this one sentence, that give me 100 years of universal education and knowledge, all the problems of mankind will be solved at the end of this century. He had so much a firm belief in the theory and practice of education that it is only education that can shape destinies of individuals, nations and civilization. And this was the reason that a dying man might be pessimistic about the things around him, but the book that he is writing is a sketch of the progress of human spirit. And he starts this book that give me education, universal free education and liberated knowledge for next 100 years, all the problems of mankind will be solved. So much faith in education. So future of Pakistan certainly lies in education, if the state and society can revamp this educational system. Ek to ye beginning. Topic hai the highest result of education is tolerance. Back in 1998, there were two friends. They were living in a village. They were the product of same socioeconomic and political circumstances. They were the product of same school till class 5. They were very close friends. They played together and they studied together. The distance between these two friends grew
after a year. One became the part of a school in city and one became the part of a madrasa. Since he became the one of them became the part of madrasa, and unfortunately after 9/11 some of the people became the part of jihad in Afghanistan, he also became the part of that jihad. He was trained by jihadis and ultimately went to Afghanistan. There he was captured by the American forces, was incarcerated for a year, and ultimately he was released after two American prisoners were exchanged for 35 talibs. He came back, and when the bus came to the bus, he became the part of Lal Masjid. And he was one of those who surrendered during Lal Masjid operation. And when he was released from Adyala jail, he came back, called his friend of good old days, who now was having his graduation in Government College Lahore, and he called him that I am here, please pick me up, and then told his whole stories and told him that how many people he has killed, whatever he has done in last 10 years. These were two kinds of men. One was completely secular. His outlook on life and off life was different, although it was same till class 5. But the moment educational streams became different, they parted ways. Ultimately, their outlook on life and off life got thoroughly changed. That was a radical transformation. Both were the part of two different educational systems. To one who was a tolerant human being and treated all religion, all people without any kind of prejudices. He was an outcome of secular educational system, and another was an outcome of myopic, narrow-minded, prejudiced educational system. So ultimately it is education which gives the highest result, that is tolerance. Education can achieve certain things. It can give you socio-economic and political benefits. It can do many things, and everything that is done by a man or by a woman, every achievement that is associated with the story of the struggle of mankind is associated with education. It means education does many things and achieve various purposes and results, but the highest thing that education achieves is tolerance. Tolerance is so important in this world that it is considered as the highest virtue. And if education achieves anything bigger than anything, that is tolerance. And this world needed tolerance the most. This is the reason that world is divided into two kind of streams. One is Athenian and one is Spartans. This is the reason that this educational concept based on humanism, upon tolerance, upon humanity, upon the core values of education, that Athens is still ruling upon the hearts and imaginations of mankind while Sparta has died away. This is the importance of education, that it can make a man a very enlightened human being. And at the same time, if you provide a different kind of education, it can also make a barbaric savage. This is education which produces Mishal Khan and produces Malala Yousafzai. And this is also education which produces Hakimullah Masood, etc., etc. So ultimately, it depends upon the type and kind of education that you give to your children and masses. And ultimately, that education will be achieving different kinds of results, and whatever functions it performs, the highest function that it performs is tolerance. So
आप कोई भी कहानी गढ़ सकते हैं, आप हिस्ट्री से उठा सकते हैं, आप खुद बना सकते हैं। ये जो दूसरी थी ये मैंने अभी बनाई, ठीक। हाँ नहीं, मैं वैसे एक एग्जांपल दे रहा हूँ। नाम इनके तो चलें फिर भी लिखे जा सकते हैं, पॉलिटिकल पर्सनालिटीज के अवॉइड करना चाहिए। जैसे आप जाओ लग के वो खिलाफ लिख देते हैं नाम लेके, नहीं लिखना चाहिए। मुशरफ, नवाज शरीफ, इमरान खान, उस चीज़ को नहीं है। एकेडमिक स्टाइल होना चाहिए, ठीक। आप गवर्नमेंट कह लें, अपोजिशन कह लें, ये इस तरह के मूव यूज़ करें, ठीक। ये तो आएगा सिर्फ और सिर्फ कहीं पर अगर कोई आप एग्जाम्पल दें तो। एक ये अब्रप्ट ओपनिंग हो। अब दूसरा हम कहते हैं फ्यूचर ऑफ पाकिस्तान लाइज इन एजुकेशन ऑफ इट्स मैसेज। तो हम कहते हैं कि द मूवमेंट ऑफ वुमेन सोसाइटी इज पार्टली साइक्लिक एंड पार्टली प्रोग्रेसिव। द मूवमेंट ऑफ वुमेन सोसाइटी इज पार्टली प्रोग्रेसिव एंड पार्टली साइक्लिक। इट रिजेंबल्स लाइक अ ट्यून प्लेड ओवर एंड ओवर अगेन। इन दिस ट्यून देर आर सर्टन काइट पैसेजेस, there are certain terrific passages, there is time of climax in which we are passing now, and then there is time of silence, and then tune begins again. If you take only one part of the tune, only one part of the tune, then it seems that it ends in nothingness. But if you want to compare one part of the tune with another part of the tune, you can only compare only on the basis of that in one part what kind and what level of advancement and progress has been made by the mankind. So if you want to compare, if there are two cycle, one cycle is 1 to 1000 and another cycle is 1001 to 2018 to 2 millenniums of human progress. If you want to compare 1017 when Mahmud Ghazni invaded subcontinent with 2018 when there are multiple crises in the world, then we can compare only on the basis of advancement made by the mankind in that particular period. And when we study human history, we know that there were various civilizations. There was Babylonian civilization, a great civilization swept away by the Persian civilization. There was Persian civilization which was ultimately vanquished by the Macedonians. Macedonian by the Arab by the Teutons, and so on and so forth. In this story of civilization, each civilization reaches a certain height, then grows decrepit, and then it dies away, and a new civilization is built upon the ruins of the previous civilization. So birth, growth, decay, and death is the hallmark of every civilization. But if you want to compare this Western civilization from previous all civilization, the advancement of this civilization, there is only one thing that distinguishes this civilization from all previous civilization, and that is education. It is only due to education that West is ruling the roost. It is only due to the merits of education, of scientific, economic, and political, all types of education, that West has achieved in last 1000 years, that West is ruling upon the world on all fronts. So ultimately, future lies in education. State and society is determined to fight certain battles. अब एक ये है, बट इट बिकम्स टू अनविल्डी, टू लॉन्ग, टू बोरिंग, ऑल दो इट माइट बी रेलिवेंट। बट इफ़ योर एसे इज़ ऑफ 10,000 words, 12,000 words, तो फिर तो ये ठीक है कि आप इस तरह करके स्ट्राइक कर रहे हैं, स्ट्राइक किए जा रहे हैं, आप बहुत देर करते रहे हैं, देन अल्टीमेटली यू स्ट्रक ऑन योर थीसिस स्टेटमेंट, यस दिस इज एजुकेशन जो ये करती है, ठीक। अब ये तो 1000 words सारी दास्तान बन गई, 2000 words का पूरा ऐसे लिखना, इसलिए हम इसको भी रिजेक्ट करते हैं। अब तीसरा
सिंपली मुझे टेक ऑफ के लिए कुछ लाइन्स चाहिए वेयर आई हैव टू एस्टेब्लिश द इम्पॉर्टेंस ऑफ दिस टॉपिक. और वो क्या, मैं कहता हूँ कि इम्पॉर्टेंस ऑफ एजुकेशन इन फॉर्मिंग करेक्टर एंड ओपिनियन इज़ वेरी ग्रेट एंड वेरी जनरली रिकग्नाइज. इट कैन मेक अ मैन अ वेरी इनलाइटेंड ह्यूमन बींग आर अ बारबेरिक सेवेज. एजुकेशन is central to the life and death, success and failure, and rise and fall of each individual, nation and civilization. From Athenian civilization to Roman, Muslim and modern Western civilization, there is not even a single civilization that progressed without education. Education is an eternal principle for progress. Pakistan is also not an exception. ये 50-60 वर्ड्स थे. दिस वाज ओपनिंग. ठीक. इट आल्सो अट्रैक्टेड एग्जामिनर. हियर यू हैव प्रूव्ड कि इट इज एजुकेशन जिससे हर चीज लिंक्ड. आपने इतना ही प्रूव करना था. एंड अल्टीमेटली यू स्ट्राइक एंड यू से दैट सोशल इकोनॉमिक एंड पॉलिटिकल फ्यूचर सर्टनली लाइज इन एजुकेशन. मॉडर्न इनलाइटेंड एंड इक्विप्ड एजुकेशन. State and society is determined to revamp this educational system. Up glimpses of the outline. There is no denying the fact that education can certainly fight against extremism, but modern, enlightened and equipped education can also reduce poverty, bring economic development and ensure true fruits of democracy. It cannot only endow us, bestow us with national cohesion, but can also reduce poverty. However, this educational system is rotten to the core. It lacks in quality as well as in quantity. Curriculum, pedagogy, it cannot do anything. And if we want to do anything, if we want to take lessons out of the life of Singapore and South Korea and Finland, the state and society will have to show determination to revamp this educational system. Education's future certainly lies in education, but if we adopt certain pragmatic measures towards education, otherwise things will fall apart and center would not be able to keep hold. ये balanced है. It is 200 words. It contains all four ingredients. All sections are interconnected with each other. ठीक. और इसके पास होने के chances भी ज़्यादा, तो इसलिए मैं ये अप्रूव करूँ. अब ये तो intro हो गया, बात आ गई outline की. आउटलाइन में हमने जब इसको सेक्शंस में डिवाइड कर दें तो आउटलाइन को कैरी करना इजी होता है. हम यहाँ पे पहला सेक्शन बनेगा क्योंकि पहला सवाल ही हमसे ये होता है कि हाउ एजुकेशन कैन गिव अ ब्राइट फ्यूचर ऑफ पाकिस्तान. तो इस सेक्शन के नीचे आर्गुमेंट आएंगे दैट इनलाइटेंड एजुकेशन फाइट्स अगेंस्ट एक्सट्रीमिज्म एंड बिल्ड्स फ्यूचर. इट इंश्योर ट्रू फ्रूट्स ऑफ डेमोक्रेसी. सेकेंड, education is the only tool to extricate us from vicious cycle of poverty. Three, education is the only way, a roadmap to development, economic development. ये किसी की quotation भी है that education is the passport to development. ठीक. A uniform educational system brings national cohesion. आप इस तरह के 7-8 आर्गूमेंट दे दें. देन आप कहते हैं कि सेल्फ एजुकेशनल सिस्टम, हम कह रहे हैं थ्योरी तो इससे एग्री करती है कि अगर आप ये अफगानिस्तान में भी कर दें तो अफगानिस्तान भी जन्नत बन जाएगा, पाकिस्तान में कर दें तो कर दें. लेकिन इसका मतलब है अगर पाकिस्तान आज साउथ कोरिया या सिंगापुर के लेवल का नहीं है. वैन वी स्टार्टेड आर जर्नी विद साउथ कोरिया इन 1947 एंड साउथ कोरिया despite being a small country from Pakistan is 31 times more richer than Pakistan
while South Korea was following Pakistan in 1955 and 60s. So it means there is something wrong with educational system upon which we are basing our future, जिससे हम बहुत ज़्यादा expect कर रहे हैं. तो जिस चीज़ से आप future expect कर रहे हैं उसमें ही बहुत से मसले हैं. वो मसले क्या हैं? What is wrong with educational system that it could not bring a prosperous future for Pakistan? Statements are here. नीचे पांच को argument दे दें जो बहुत बड़े बड़े मसले हैं ना educational system के. पांच दे दें काफ़ी हों. वो पांच देने के बाद फिर वे फॉरवर्ड. ठीक. समझ आ गई. अब दूसरा टॉपिक है, द हाईएस्ट रिजल्ट ऑफ एजुकेशन इज टॉलरेंस. अब पहला सवाल आपके माइंड में आना चाहिए ना, हाउ एंड व्हाई हाईएस्ट रिजल्ट ऑफ एजुकेशन इज टॉलरेंस. जब एजुकेशन जॉब्स प्रोवाइड करती है, ठीक, एजुकेशन डेमोक्रेसी से रिलेटेड भी, जेंडर डेवलपमेंट, इकोनॉमिक डेवलपमेंट बहुत से काम करती है. इसके सोशल, इकोनॉमिक, पॉलिटिकल, साइंटिफिक, टेक्निकल बहुत से फंक्शंस हैं दैट इट डज और दैट इट अचीव्स. बर्टन रसल ने एक ऐसे है एजुकेशन एंड डिसिप्लिन, उसमें कहता है दैट द पर्पज ऑफ एजुकेशन इज सिविलाइजेशन. ठीक, टू ब्रिंग सिविलाइजेशन. और सिविलाइजेशन को फिर फर्दर आगे एक्सपेंड करता है, टू ब्रिंग अ मिनिमम नॉलेज, जनरल नॉलेज ऑफ द थिंग्स, अ मॉडरेट आउटलुक ऑन लाइफ एंड ऑफ लाइफ विदाउट एनी काइंड ऑफ प्रेजुडिसेस एंड economic as well as scientific progress. All these things जब इनको combine करते हैं तो civilization में तो ये सारे function achieve करते हैं. But the highest thing that it should achieve is tolerance. तो अब हमने इसको break किया, the highest result, highest को interpret करें. हाईएस्ट को इंटरप्रेट करेंगे तो यू विल फील कि ये हाईएस्ट है तो इसके नीचे भी कुछ चीज़ें हैं. ठीक, तो इस मीन टॉलरेंस को इधर रख लें, इसके नीचे क्या क्या आएगा. अच्छा, तो एजुकेशन डज दिस एंड दिस एंड दिस दिस, बट ये चीज़ हाईएस्ट रिजल्ट है एजुकेशन. हाउ द हाईएस्ट रिजल्ट ऑफ एजुकेशन इज टॉलरेंस एंड व्हाई द हाईएस्ट रिजल्ट ऑफ एजुकेशन इज टॉलरेंस. इनके ऊपर जब आप सोचेंगे तो आपके जहन में बहुत सारी बातें होंगी. ठीक, फिर आप कहेंगे ओके, वी हैव प्रूव दैट हाईएस्ट रिजल्ट ऑफ एजुकेशन इज टॉलरेंस. ठीक, बट वेदर अब हमने ऐसे को ब्रेक करके प्रॉब्लमेटिक कैसे बनाने, पेपर में हमारे साथ कोई नहीं बैठा होता, सिर्फ हम खुद होते हैं. हम मान लिया द हाइएस्ट रिजल्ट ऑफ एजुकेशन इज टॉलरेंस एंड इट शुड अचीव दैट आइडियली. अब दूसरा सवाल एक माइंड में आता है, वेदर एजुकेशनल सिस्टम और एजुकेशन अचीव दिस हाइएस्ट रिजल्ट आर नॉट. ये जो कंटेस्ट है आइडियाज का, ये आपके माइंड में चल रहा है क्योंकि इसी से आपने थीसिस स्टेटमेंट डिराइव करनी है. एजुकेशन बहुत से सोशो इकोनॉमिक पॉलिटिकल काम करती है, पर्पस अचीव करती है. द हाईएस्ट पर्पस जो ये अचीव करती है वो टॉलरेंस है, मगर एजुकेशन टॉलरेंस अचीव नहीं कर सकी क्योंकि हम देखते हैं कि दुनिया क्या और डिसऑर्डरिंग है. ठीक, इट इज़ डिवाइडेड इनटू हैव्स एंड हैव्स नॉट, इट इज़ डिवाइडेड इनटू वाटर टाइट कंपार्टमेंट्स. ठीक, इट सीम्स देयर इज़ वार ऑफ ऑल अगेंस्ट ऑल. अब आप कहते हैं एनेक्डोट से स्टार्ट करें. देर वॉज अ मैन, क्या था न्यूजीलैंड वाले का नाम, भूल गया, किलर जो था, प्राइम मिनिस्टर ने कहा था ना कि वी विल नॉट मेंशन हिज नेम एंड वी विल नॉट टेक हिज नेम,
एंड ही डज नॉट इवन डिजर्व हिज नेम. तो चलो जो भी था, ही टेक्स वेपन्स इंटर इन टू मास एंड अ कंट्री विच इज कंसिडर्ड एज द मोस्ट सेकुलर कंट्री इन द वर्ल्ड, अ फोर्ट्रेस ऑफ सेकुलरिज्म. अ मैन इंटर्स इन टू अ मास एंड किल्स मोर देन 50 पीपल. ब्रेजिल, कोल्ड ब्लडेड मर्डर ऑफ 50 पीपल बाय अ मैन हु इज द प्रोडक्ट ऑफ सेकुलर कंट्री एंड सेकुलर एजुकेशनल सिस्टम. इट मीन्स देर वॉज समथिंग रॉन्ग विद द एजुकेशनल सिस्टम ऑफ दैट कंट्री दैट इट कुड नॉट इंश्योर दैट काइंड ऑफ टॉलरेंस विच इज नीडेड. ठीक, एजुकेशन फेल टू अचीव इट्स हाइएस्ट पर्पस. तो आपने चीज़ों को प्रॉब्लमेटिक माना. हो द हाइएस्ट रिजल्ट ऑफ एजुकेशन इज टॉलरेंस, वन. सेकेंड, वेदर एजुकेशन हैज़ अचीव्ड इट्स हाईएस्ट रिजल्ट आर नॉट. फिर एंड के ऊपर आप कह सकते हैं व्हाई टॉलरेंस इज सो मच इम्पॉर्टेंट टू बी अचीव्ड थ्रू एजुकेशन. ठीक, आपने आइडेंटिफाई करना होता है कि ऐसे में डिपेंडेंट वेरिएबल कौन सा और इंडिपेंडेंट वेरिएबल. आपके पहले ऐसे में, और ये हर ऐसे में नहीं होता, लेकिन आपके पहले ऐसे में कहा कि फ्यूचर एजुकेशन में है. सोशल, इकोनॉमिक, पॉलिटिकल तमाम फैक्टर्स एजुकेशन पर डिपेंड कर रहे हैं, एजुकेशन इंडिपेंडेंट वेरिएबल है. द हाइएस्ट रिजल्ट ऑफ एजुकेशन इज टॉलरेंस. टॉलरेंस कैन नॉट, इन अदर वे टॉलरेंस कैन नॉट बी ब्रॉट विदाउट एजुकेशन. तो टॉलरेंस इज डिपेंडेंट अपॉन एजुकेशन. ठीक, तो आपने कंटेस्ट करना. तो तीसरा, फिर आगे एक और बन जाएगा सेक्शन ऑफ योर लाइन का, वट कैन वी डू टू ब्रिंग टॉलरेंस इन द वर्ल्ड इन द डोमेन ऑफ एजुकेशन. हम एक आदम की औलाद है ना, एक आदम की औलाद. इसका आपको पता है सबसे बड़ा कॉन्सिक्वेंसेस क्या है? बींग द प्रोडक्ट ऑफ ओनली वन मैन, एक आदम और हवा की तमाम इंसानियत, अभी तक तो ये नहीं प्रूव हुआ कि हम एक आदम और हवा की औलाद नहीं है. तमाम रिलीजन इस बात के ऊपर उनका बिलीफ है. इसका कॉन्सिक्वेंस क्या है? इसका कॉन्सिक्वेंस ये है कि व्हेन यू से कि हम सब आदम और हवा की औलाद, और आदम और हवा खुदा के पैदा करदा इंसान थे, एक खुदा के, इट मीन्स वी आर ऑल अ क्रिएचर ऑफ वन गॉड. और जब हम एक खुदा की औलाद हैं तो कहाँ मुस्लिम, कहाँ हिंदू, कहाँ क्रिश्चियन? क्या एक दूसरे से मोहब्बत करने के लिए काफ़ी नहीं है कि एक खुदा की औलाद है? एक कदर तो हम भी मुश्तरक है ना. क्या एक दूसरे से नफरत से बचने के लिए ये काफ़ी नहीं है कि हम अल्टीमेटली एक खुदा के बंदे हैं? हमें डिफरेंसेस तो पांच उंगलियां भी बराबर नहीं होती, एक दो भाई भी एक जैसे नहीं होते. देर आर डिफरेंसेस ऑफ रिलीजन, ऑफ पॉलिटिकल, इकोनॉमिक एंड सोशल आइडियोलॉजीज, बट ये काफ़ी नहीं है कि एक खुदा के बंदे हैं. तो क्यों नफरत करें? तो क्यों ना वो एजुकेशन दें जो बताए कि अरबी को अजमी पर और अजमी को अरबी पर कोई फोकियत हासिल नहीं है, फोकियत सिर्फ और सिर्फ तकवा की बुनियाद पर है. तो फिर हम ये क्यों ना बताएं लोगों को कि वो एजुकेशन दें जिसमें मक्का में एक हबशी गुलाम जिसको तपती धूप में लिटाया जाता था, और उसको हबशी था, काला रंग था उसका, और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब गए थे मेराज पे तो जिब्रील से पूछा कि ये आवाज़ कैसे आती है? तो जिब्रील ने कहा कि जब बिलाल ज़मीन पे चलता है तो आवाज़ जन्नत में आती है. वाह, क्यों कहा गया ये? इसलिए कहा गया था कि कोई तफरीक नहीं है. तो कहाँ है वो एजुकेशन जो ये बताए? ठीक, कहाँ है वो एजुकेशन जो इकनॉमिक आइडियालॉजीज़ की बेसिस के ऊपर डिफरेंसेस हैं, जो हैव्स और हैव्स नॉट के डिफरेंसेस हैं, जो एक दूसरे से नफरतें हैं, वो ख़त्म. तो बहुत सारी चीज़ें आपका माइंड आपको बताएगा कि एजुकेशन इस तरह कर सकती है, इस तरह टॉलरेंस लेके आ सकती है, इस तरह टॉलरेंस लेके आ सकती है. एंड देन वाई इट कुड नॉट
वो आप लिख दे, हाउ कैन वी ब्रिंग टॉलरेंस इन द वर्ल्ड थ्रू एजुकेशन, इस तरह की एजुकेशन हो तो हम ये कर सकते हैं। अब तीसरा, स्कूलिंग इज नॉट एजुकेशन। व्हाई? एजुकेशन, स्कूलिंग इज फॉर लाइफ, एजुकेशन इज लाइफ इटसेल्फ। स्कूलिंग इज गिवन और इज डन टू गेट जॉब्स, एजुकेशन इज टू बिल्ड करेक्टर। स्कूलिंग इज फॉर बिलीव्स, एजुकेशन इज टू डिवेलप क्रिटिकल थिंकिंग। स्कूलिंग इज फॉर कस्टमर्स, एजुकेशन इज फ्रॉम ह्यूमन बींग्स। ठीक? एंड कैन वी रिकनसाइल स्कूलिंग एंड एजुकेशन? यस वी कैन रिकनसाइल, देयर इज नीड टू रिकनसाइल। स्कूलिंग शुड बी डिवेलप्ड ऑन द पैटर्न वेयर टीचर शुड बी अ टीचर, नॉट अ सेल्स पर्सन, वेयर स्टूडेंट शुड बी अ स्टूडेंट, नॉट अ कस्टमर, वेयर स्कूल शुड बी अ स्कूल, नॉट अ फ्रेंचाइज, वेयर मोटिव ऑफ एजुकेशन एंड गिविंग स्कूलिंग शुड नॉट बी अ प्रॉफिट, एंड इट शुड नॉट बी अ न्यू लिबरल फिलॉसफी ऑफ मैक्सिमाइजिंग प्रॉफिट। ठीक? इट शुड बी अ फॉर नोबल काज, टू मेक इनलाइटेड ह्यूमन बीइंग्स। बट डू वी हैव सच काइंड ऑफ स्कूलिंग? नो वी डू नॉट। तो आप देखेंगे कि डिफरेंट ऐसे एक ही स्ट्रीम में बहुत सारी, एक चीज से बहुत सारी चीज़ें डिराइव होती हैं, बट यू हैव टू थिंक, यू हैव टू ब्रेक इट डाउन। ठीक? तो आज मैं आपको रीडिंग्स भेजूंगा, उनमें से मैं आपको कुछ बता दूंगा कि वो आज आप आज की रात आपने पढ़नी और कल दिन को पढ़नी। ठीक? उनमें से सिर्फ कुछ मेंशन कर, और कल आप 2 बजे तक मैं एक टॉपिक दूंगा, उस पर एक आउटलाइन बनाएंगे। ठीक? जो आपने पढ़ा है, फिर सोचा है, पढ़ने के बाद सोचना लाजमी है, आपने रिफ्लेक्ट करना है, रिफ्लेक्ट करना है आपने। आप एक आउटलाइन बनाएंगे, आपकी आउटलाइन देख के फिर मैं आपको आउटलाइन बनाता हूँ। ठीक? ताकि मैं देखूं कि आपका माइंड किस हद तक ट्रिगर हुआ है। ये सुनने के बाद हमने ब्रेक तो कर दिया ना, ऐसे को आपको सारी अंडरस्टैंडिंग हो गई है, किन पैटर्न पे सोचना है वो तो आपको पता चल गया, कोई रॉकेट साइंस तो नहीं है। आदम और हवा की कहानी तो सब सबको पता है। तो आपने इनको ज़रा इन चैनल पे सोचना है। मुझे कोई फिलासफी नहीं चाहिए, कोई फिलासफिकल लैंग्वेज नहीं चाहिए, सादा सादा सी बातें चाहिए। ठीक? तो फिर मैं आपको एक जेनेरिक आउटलाइंस कुछ लिखवा दूंगा इन्हीं टॉपिक्स पे, आइडियाज, और कुछ मैं आपको इसकी बकायदा एक आउटलाइन लिखवा दूँगा। बट आपने कल तक इसको सही तरह से करना, कोई क्वेश्चन? तो ये हमारी पार्ट ऑफ जो होगा, जो तरीकाकार होगा हमारा करने का, वो ये होगा कि हमने ऐसे राइटिंग अब स्टार्ट में डिस्कस किया, हर क्लास चाहे आपको बोरिंग लगे ऐसे राइटिंग से ही स्टार्ट हो, ताकि आपके जहन में बैठ जाएं ये चीज़ें, इंट्रो क्या होता है, आउटलाइन क्या होती है, उसी से ही स्टार्ट हो। वो करने के बाद फिर एक टॉपिक डिस्कस होगा, उसका मेन थीम, उसकी मुख्तलिफ ब्रांचेज हम ओपन करेंगे आपका माइंड ट्रिगर करने के। तो आप फ़र्ज़ किया पहले स्टैंड कर रहे हैं 10% के ऊपर उस टॉपिक पर, तो क्लास में डिस्कशन के बाद जो मेरी आउटपुट जो मैं दे सकता हूँ अपनी इनपुट, उसके बाद हो सकता है वो 20% पे चला जाए, फिर आपको मैं रीडिंग दूंगा, आपने वो पढ़नी है, फिर वो चला जाएगा 50%, फिर आप लिखेंगे। ठीक? फिर मैं उसका 1-to-1 दूंगा फीडबैक इंडिविजुअली, अगर आपने लिखा तो आई रीइटरेट, अगर आपने 3वां बाद लिखा मैं सिंपली रिफ्यूज़ कर दूँ। ठीक? तो अगर आप लिखेंगे तो साथ साथ चेक होता रहेगा, और अगर आप उसमें ब्रेक लगा देंगे और ये एक्सक्यूज़ देंगे मैं रीडिंग में बहुत ज़्यादा उलझ गया, मैं रीडिंग दूँगा ही नहीं आप, मैं कहूँगा फिर लिखें, लेकिन फिर भी आप नहीं लिखेंगे तो फिर आप
रीडिंग पढ़ने के बाद आई कैन चैलेंज आप का माइंड ट्रिगर हो, आप सोच और समझ के जाविये तब्दील हो, एंड वन थिंग दैट आई कैन सर्टनली चैलेंज और वो ये है कि इससे अच्छी रीडिंग्स सिर्फ आप ही कर, आप ही सिर्फ ये कर रहे होंगे और कोई भी नहीं कर रहा होगा। आई नो पीपल्स, मैं पढ़ने वालों को भी जानता हूँ, पढ़ाने वालों को भी जानता हूँ, ठीक, इससे ज़्यादा कुछ हो नहीं सकता। तो आपको अगर आपको बेस्ट ऑफ द बेस्ट रीडिंग्स मिल रही हैं तो आपको उसका मैक्सिमम बेनिफिट उठाना चाहिए, ठीक। कहीं पे आपको कोई पैराग्राफ अच्छा लगता है उठा के लिख दें, पूरा आप कॉपी भी कर दें, इट डज़ नॉट मैटर, ठीक। सिर्फ आप ही वो लिख पाएंगे और तो किसी को पता भी नहीं होगा। ये कोई थीसिस नहीं है कि वो प्लेजरिज्म टेस्ट करेगा, ना ही वो कर सकते, ठीक। किसी की दो तीन लाइनें आपको अच्छी साइड पे कर लें, उसको कोट कर लें, कोट नहीं करना, वैसे लिख दें, अपने वर्ड्स में लिख, ठीक, वो आप करें, वन टू वन फीडबैक होगा, उसमें आपके प्रॉब्लम्स आइडेंटिफाई हो जाएंगे। प्रॉब्लम्स आइडेंटिफाई जिसके जो जो प्रॉब्लम्स होंगे उसी का उसके पर्सपेक्टिव में सलूशन। हाँ कर लें अगर आप कर सकते, नहीं मैं कहता हूँ बेशक का पूरा पूरा पैराग्राफ किसी का लिख लें, उसको ना कोट करें, इट डज नॉट मैटर, ठीक। क्रेडिट भी नहीं देंगे आप चार पांच जगहों पे तो कर लें, लेकिन हर जगह पे ज़रूरी नहीं है, ठीक। देर इज़ नॉट इवन अ सिंगल राइटर इन द वर्ल्ड जो कि अच्छा राइटर हो और उसने अच्छी रीडिंग में, ठीक। डिवेलप दिस हैबिट। अभी मैं वो बुक जो आपको मैंने बताया कंपाइल कर रहा हूँ और अगले दो तीन दिन में हो जाएगी, आई होप सो। तो वो वंस फॉर ऑल आपके जो इस तरह की रीडिंग्स है ना क्लासिकल टाइप, वो उससे प्रॉब्लम्स सॉल्व हो जाएंगी और बाकी रह जाएंगी पाकिस्तान बेस्ड, उसमें पाकिस्तान बेस्ड एक भी नहीं होगी, सिर्फ आपको आपकी फाउंडेशन स्ट्रांग करने में। कि किसी तरह का भी ऐसे आ जाए आपके पास कुछ ना कुछ होगा, और फिर आ गया पाकिस्तान उसके ऊपर मैं अलग से लूँगा, ठीक। ये तो है जनरल रीडिंग जो मैं आपको दूँ। अब हर थीम का जो ऐसे होगा उसका मैं उस व्हाट्सएप ग्रुप में, कौन व्हाट्सएप ग्रुप में नहीं है, ठीक, बिलाल से कहिए आपको ऐड कर, क्योंकि सारा तो व्हाट्सएप जो व्हाट्सएप नहीं है तो इंस्टॉल कर लें, क्लास रिवॉल्व करेगी व्हाट्सएप ग्रुप के लिए। मैं उसमें अभी जा कर रात को मटेरियल शेयर कर दूँगा एजुकेशन पे, और मैं पिन पॉइंट कर दूँगा कि आपने सिर्फ और सिर्फ ये पढ़ना है आज, ठीक। और एक तीन से चार ऐसे तक मैं आपका हाथ पकड़ के चलूँगा, उसके बाद मैं आपको छोड़ दूँगा, फिर आप खुद चलें। आई होप सो कि तीन चार ऐसे करने तक आप में वो फंडामेंटल जो कैपेबिलिटी होनी चाहिए वो आ भी जाएगी जी। कल तो एक बनाएंगे ना, जो टॉपिक मैं आज दूँगा कल तो एक बनाएंगे, उसके बाद आप जितनी मर्जी चेक करो, इट डिपेंड्स अपॉन यू। हाँ कल क्लास है, टाइम मैं आपको बता दूँगा, सिर्फ आउटलाइन बनानी है, मैं आपको बता दूंगा क्या कौन सी बनानी है, कौन सा मटेरियल पढ़ना है। अगर मुश्किल लगे तो फिर भी पढ़ें, दुनिया में कोई भी चीज़ आपसे मुश्किल नहीं है, ठीक। तो कल आप वो लिख के लाएं और फिर आप उसको एवेल्युएट करें साथ साथ। आज तो 6-7 लोगों से डिस्कस हुआ, कल मैं कोशिश करूँगा तमाम सबका मंथ का प्लान बन जाए, इंग्लिश ऐसे कंपोजिशन प्लस उसके साथ आप ऑप्शनल में से या बाकी सब्जेक्ट्स में क्या लेके चलें। मैं आपको हर संडे को पूछा करूँगा कि आपने बाकी क्या किया, मैं आपकी प्रोग्रेस आपसे पूछूँगा, ऑल दो इट इज़ नॉट माई ड्यूटी। अगर आप सीरियस रहे तो मैं 15 फेब तक पूछूँगा, अगर आप सीरियस ना रहे तो मैं मंडे से ही छोड़ दूँगा, ठीक। तो एक और आप लोग शिकवा करते हैं, सब लोग कैंडिडेट्स फर्स्ट अटेम्प्ट में फेल हो जाते हैं या अच्छे नहीं होते पेपर, तो सबसे बड़ा जो एक्सक्यूज़ होता है ना उनके पास, वो कहते हैं गाइडेंस नहीं थी, पता ही नहीं था, फिलहाल अकेडमी गए उन्होंने मिस गाइड किया। ओ आप
खुद अच्छी वर्किंग नहीं करके आए के किसी अकेडमी। मैं तो कहता हूँ मेरी बात भी ना माने, मैं तो कहता हूँ टीचर की विजडम को चैलेंज करें, स्टार्ट ही यहाँ से करें। आपने जो पूछना है पूछ लें, कल को ये ना कहिएगा कि गाइडेंस नहीं मिली। समझ आ गई? आपके माइंड में कोई ज़रा सी भी है ना कहीं पे अप्रीहेंशन, कोई सवाल, मुश्किल से मुश्किल, आसान से आसान, रिलेटेड टू एनी सब्जेक्ट, आप पूछ लें, फिर ये शिकवा ना कीजिएगा कि गाइडेंस नहीं थी। ठीक, कल मुलाकात।